अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। यूनिक वर्ल्ड की इस वीडियो में आज हम आपके लिए लाए हैं एक पतीरा मेल किट जो कि माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी में फुल पिंक में अवेलेबल फॉर सेल है। आरडी गोट फार्म मुंबई भिवंडी में लोकेटेड है। माशाल्लाह इनके पास में ये मेल पिंक स्किन में माशाल्लाह मार्बल सिंग मार्बल खुर में और काफ़ी अच्छी क्वालिटी में 5 महीने की एज का ये बच्चा है सिर्फ, और 25 kg जो है इसका बॉडी वेट रहेगा। गला पट्टी भी माशाल्लाह काफ़ी अच्छी है, लेंथ और हाइट भी काफ़ी अच्छी है। क्वालिटी इनकी माशाल्लाह काफ़ी लाजवाब है। जो भी हमारे भाई ख़रीदने में इंटरेस्ट रखते हैं उन्हें पर्सनली व्हाट्सएप या कॉल के ज़रिए से कांटेक्ट कर सकते हैं। इनका नंबर जो है स्क्रीन पर मेंशन कर दिया है। ट्रांसपोर्ट की जो सर्विस है ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है। एज़ सभी जानते हैं कि अभी लॉकडाउन चल रहा है, तो ट्रांसपोर्ट की जो सर्विस है वो लॉकडाउन के बाद इंशाल्लाह आपको मिल जाएगी। तो जो भी इंटरेस्टेड है उन्हें कॉन्टैक्ट करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल यूनिक वर्ल्ड।